इस वक्त मैं जनपद उन्नाव के उसी बबुराहा गांव में मौजूद हूं जहां पर दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। हमारे साथ जो मृतक लड़की है उसके पिता सूरजपाल मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। दादा, कितने बजे निकली थी घर से बच्चियां? साहब हम तो मजदूरी करने गए थे साहब, मजदूरी करके आए हैं 5:20 पर वहाँ से छूटते हैं क्यों से यहाँ आए तो हमको मालूम है कि हमारी बिटिया नहीं है। तो हम फिर ढूंढने अपने जहाँ बरसीन बोई थे वहाँ के ढूंढने गए, वहाँ नहीं। फिर लाही में मिली सारी, काफ़ी खेत घूम आए हम अपने क्षेत्र के, को बाकी नहीं रखा है, कहीं नहीं मिली। फिर वहीं ये बिटिया जो हमारी जिंदा है भतीजी, एक कारण सुना पड़ी तब हम अपने खेत के अंदर घुसे हैं। तीनों भाइयों को खेत हमारे हैं बंटवारा, हम वहीं पे जब आप घर से आए तो घर वालों ने क्या बताया, कितने बजे ये लोग घर से निकली थी? कोई साहब हम किसी घर वाले से बात नहीं किया, हम सीधा वहीं खेत चले गए साहब। घर वाले हमसे कोई कुछ नहीं बताया है, यही बताया कि लड़की गायब हैं बस रास्ते में। बस हम डंडा लेकर यही साहब घूम लिए, टार्च पकड़ा, घर से भाग लिया। कौन कौन गया था घर से साथ में? हमारे नहीं, जब बच्चियां घर से गई थी तीनों लड़कियां साहब होगी। हम तो साहब मजदूरी करने क्यों नहीं गए थे, सुबह चले गए नहीं 7 बजे, 8 बजे हमारा काम लगता है साहब, वहाँ मजदूरी करते, फरुआ चलाते हैं, डलिया करते हैं। और हमारी 5:20 पे वहाँ से छुट्टी हुई साहब। तब हम आए तो हमको यहीं होते होते यहाँ मुंधियार हो गया। तब यहाँ आए तो हमको मालूम चला कि तुम्हारी लड़की गायब हैं। तो हम अपने खेतन मैडम जहाँ बरसीन वरसीन बही रहा वहीं खेतन गए, वहीं पर ढूंढ जाए सारे खेत, कहीं पर हमको नजर नहीं आवा को। तो बाद में क्या देखा आपने खेत में? बाद में ये देखा कि जब कराहन हुई तो वही लाही के किनारे सब तीनों बिटिया हमारी ढेर लगी रहे, एक पर तीनों। फिर देखा तो अपने हान गौरावा की डाको बिटिया हमारी यहाँ है पड़ी है, अपनी भाभी गौरावा, अपनी औरत गौरावा। बस सब जने आगे गांव के खेतारी मेढ़ारी गांव के सब आदमी फाट पर आ जाए तो उनका उठा के गोदी में फिर लाइन बाहर निकाल के अपनी बिटिया, बाकी सब बिटिया का गाँव वाले लाए। फिर वो इधर अपने कपड़ाहाना की रहा है तो वो इधर हवा नहीं उठी फिर वो इधर खेतन धर दिन। और फिर उसके बाद गाँव वाले लाए हैं अमरजीत उठा करनी, हमारे अंदर पावर नहीं रहा करते खान साहब। हाँ, किस स्थिति में थी तीनों बच्चियां? ये तीनों बिटिया सब तर ऊपर साहब गरी थी, इधर पूर्वे के पैर थे, एक ही पर गरी थी सब। पूर्वे के पैर थे, इधर का सर था, एक के ऊपर एक थी तीनों? हाँ साहब, एक पर एक तीनों गरी थी। हाँ, पैर इधर के थे, सर दोनों उधर थे, सब तीनों बंधी हुई थी। नहीं, एक लड़की के हमारी खाली ऐसे था, ऐसे हाथ वहाँ घुसेरे थे। और एक गिठा जो पाछे लगी थी खाली, एक लगी थी मीठी, इतने हाथ बंधे थे ऐसे। और बाकी दोनों बच्चियां ठीक स्थिति में थी? नहीं, सब वो वैसे पड़ी थी साहब, स्थिति में कोई सही नहीं था। हाँ, यही बिटिया के अंदर जो होश है यही कह रही थी। तब हम ढूंढे पाया कि यहाँ कोई कह रहा, तब हम वहाँ पहुँचे साहब। ये जो बच्ची जीवित है उसका क्या नाम है? उसका रोशनी नाम है सर। हाँ, रोशनी नाम है उसका। उसकी आवाज सुन के आप खेत के अंदर गए? कारहान से, हाँ, कारहान से हम तो उस खेत के अंदर घुसे हैं अपने। हाँ, खेत के हमारे किनारे थी और अगल बगल सब लाही हैं। एक हमारे जीजा जी हैं, उनका खेत भी है, तो उनका खेत तो हमारे मंझले वाले भाई के खेत में रहा है, कोन में सब गरी रहा है साहब। मौका चल के देख लिया जाए जहाँ बना है साहब। वैसे सब कोई रंजिश परिवार से किसी से कोई दुश्मनी? साहब हमारी इतनी बड़ी दुश्मनी किसी के साथ नहीं रही, बाप बाबा से 3 भाई हम हैं, इतनी लंबी हमारी दुश्मनी कोई साहब नहीं रही, किसी से हमारी ऐसी दुश्मनी नहीं रही, दुश्मनी हमारी कोई नहीं रही किसी से। अब साहब किसको कह दें हम, दुश्मनी हमारी अथवा नहीं रही किसी से कि हम कुछ गलत काम किया हो या हमारे बाप बाबा की हो। हम लोग ऐसे नहीं, ना हमारे साथ कोई गांव हमारे साथ ऐसा करने वाला समय नज़र में नहीं दिखा रहा साहब, तो हम किसको कह दें साहब, हम नहीं देखा किसी को। क्या चाहते हैं अब? साहब हमको न्याय मिलना चाहिए, हमारे अपराधी पकड़ा जाए, मेरी बिटिया के अपराधी पकड़े जाए साहब। बस मेरी लड़की मर गई है, बस अपराधी हमको चाहिए, बस जहाँ हो उनको सजा मिले, अपराधी चाहिए मुझको। इतना बड़ा मैटर हुआ, कोई नहीं जाना साहब, मार दी गई लड़की हमारी, अगर काट दी जाती तो भी संतोष था। दाब दाब के तक कैसे मारा है, तड़पा तड़पा कैसे, किसको बुलाया पुकारा, कोई नहीं सुना साहब। कैसे प्राण निकले हम जानते नहीं। अभी पुलिस के लोगों से आपकी बात हुई, लोकल जो प्रशासन के लोग हैं उनसे बात हुई? हाँ सर। क्या कह रहे हैं? यही जो आपसे कह रहे हैं, यही बात सबसे कह रहे हैं सब। हाँ, प्रशासन हर जगह पूछा हमसे, यही बताते हैं साहब।
कि ऐसी ऐसी बात है। बिल्कुल, ये सोहन लाल हैं जो मृतक बेटी के पिता हैं। उनका ये कहना है कि जब खेत में गए तो बहुत ही विपरीत परिस्थिति में तीनों बच्चियों की स्थिति देखने को मिली थी। फिलहाल अब परिवार वाले न्याय की मांग कर रहे हैं। कैमरा पर्सन सचिन सैनी के साथ अशोक तिवारी, बबुरहा, न्यूज़ 24।